इस वीडियो में आपको ऐसे 3 फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप सुनकर बोलोगे क्या बात है। फैक्ट नंबर 1, प्लेन में पानी ले जाना मना क्यों है। आप लोग को जानने की इच्छा है तो इस फैक्ट को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम लोगों को पानी का बोतल और लिक्विड ले जाना मना है क्योंकि कई बार कुछ ऐसे मामले आए हैं जिनमें लोगों ने पानी में कुछ मिलाया है जो कि हाई प्रेशर के साथ धमाका भी कर सकता है, इसलिए प्लेन में पानी का बोतल या लिक्विड नहीं ले जा सकते। अगर आप ले जाना चाहते हैं तो एयरपोर्ट की शॉप से खरीदना पड़ेगा। फैक्ट नंबर 2, खीरा एक ऐसा मात्र सब्जी है जिसमें 96% पानी होता है। फैक्ट नंबर 3, जन्म लेने के 10 मिनट बाद बच्चे में इतना दिमाग का विकास हो जाता है कि वह समझ जाता है कि आवाज किस तरफ से आ रही है। इससे अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब कर लेना।